So hey folks, what's up? Welcome back to the channel. और यार recently I was searching for a chair. तो भाई basically chair में भाई अब भाई यहाँ पे दो चीज आती है. Like obviously when you are gamer and the office person, तो आप भाई confused होते हैं कि भाई should I go for gaming chair or I have to buy an office chair? ठीक है, तो भाई comfort के ऊपर बात है. तो भाई recently मैं इस topic के ऊपर I was searching out for some Reddit and something pages मैंने search किया and I also checked on YouTube. So then I got to know कि भाई इस चीज का conclusion क्या है. And I guess within the next one you'll be getting a video on a chair. तो कौन सी chair होगी वो आपको video में आगे पता चलेगा. So after a short intro, we will be right back. Okay, so people, there are two community in the market. One is for a very comfortable office chair, and one is for gaming chair for aesthetic and looks. So let's talk about gaming chair first. तो भाई gaming chair के अंदर भाई क्या होता है ना, देखो सबसे पहले if you want to buy a good and comfortable gaming chair, then your budget should be around 20 to 25k. आप उस price range के gaming chair buy करेंगे, then you will get a good comfort. ठीक है, जो कि भाई बहुत ज़्यादा price हो जाता है. ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ भाई ऐसी बात नहीं कि भाई 10-12 हज़ार में भी gaming chairs आती है, but I tried some of the chairs in the market. जो कि आप Greenstone की gaming chair ले लें या फिर आप Selbel की gaming chairs ले लें, they are good but not as good as much as like office chairs. ठीक है, so मैंने कुछ office chairs भी try किए Greenstone के, like obviously I visited to some stores and मेरे कुछ friends के पास office chairs थे ग्रीन सोल के बेसिकली. तो मैंने उनके चेयर्स जाकर चेकआउट किए एंड आई गेट टू नो कि भाई देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन अ कंफर्टेबल ऑफिस चेयर जो कि आपकी स्पाइन को सपोर्ट देती है एंड अ गेमिंग चेयर. क्योंकि भाई देखो गेमिंग चेयर में तो आपके स्पाइन के कुशन जाएंगे. ठीक है, मैं बजट गेमिंग चेयर्स की बात कर रहा हूँ, 10,000 रुपीज के अराउंड यू विल गेट कुशंस और आपको मतलब पूरा जो एक कार का सीट नहीं होता है आपको वैसे सीट की फील आएगी गेमिंग चेयर में. And you will get obviously RGB and something aesthetic things. ठीक है, but भाई depends upon you. If you are paying more around 20-25 thousand, you will be getting good cushions in a gaming chair. And आप 10-12 thousand rupees में ले रहे हो तो भाई cushioning भी ठीक ठाक से आएगी, but भाई spine को comfort नहीं होगा यार. As for me, मेरे को थोड़ा सा अगर spine में भी pain होता है क्योंकि I have to walk for 8 to 9 hours sitting continuously. And also for my gaming hours after that, तो मुझे भाई एक ऐसी chair चाहिए जो कि भाई मेरे लिए comfortable हो. ओके, सो इस सिनेरियो के अंदर भाई मैं गेमिंग चेयर को साइड करता हूँ. ठीक है, फिर उसके बाद मैंने सर्च किया ऑफिस चेयर. तो यहाँ पे मैंने ऑफिस चेयर जब सर्च करना स्टार्ट किया, सो गाइस यू विल नॉट बिलीव कि भाई मतलब ऑफिस चेयर इतना कंफर्टेबल हो सकते हैं. When you spend around 9 to 10 k on an office chairs from a chair like a Greenstone, ठीक है, जो कि आपका Zodiac Pro हो गया, आप अगर budget में ले रहे हैं, तो around 6 to मतलब minimum अगर आपको office chair लेनी है, तो your budget should be 7 to 10 k or around 6 to 10 k or 12 k should have your budget to buy a good office chair. ठीक है, तो मैंने भी कुछ चेयर्स सर्च की, आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा. कुछ ग्रीन सोल्स के चेयर हैं जो कि आपको 8,000-9,000 रुपीज के प्राइस रेंज मिल जाते हैं. एंड इन चेयर्स में अच्छी चीज क्या है, यू विल गेट अ गुड लंबर सपोर्ट विच इज इम्पोर्टेंट फॉर योर बैक व्हेन यू आर सिटिंग अराउंड 9 to 10 hours a day, तो वो जरूरी है. एंड भाई रियली मैं आपको बताऊं, इंस्टेड ऑफ बाइंग सम शेडी चेयर्स, यू कैन गो विद दिस ग्रीन सोल चेयर्स. क्योंकि आई हैव ट्राइड सम चेयर्स फ्रॉम सेल्वेल ऑल्सो. ठीक है, comparatively green sole के भाई मुझे उतना comfort नहीं मिला, but green sole gives you a premium quality and obviously for the next month most probably you will be getting a video on a green sole office chair. And personally I would suggest instead of gaming chair if your budget is around 10 to 12 you go for the office chair, it will give you better value for money. And अगर आपको aesthetic का बनना है, ओके, यू गाइस आर स्मार्ट, आप समझ सकते हैं, देन यू गाइस कैन इजीली गो विद द गेमिंग चेयर्स. सो कुछ गेमिंग चेयर्स के लिंक एंड कुछ ऑफिस चेयर्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे. सो आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट गो देयर, बाय इट. एंड इससे चैनल को क्या मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा. एंड ऑल्सो गाइस होप आपको आज का वीडियो पसंद आया. अगर पसंद आया तो लाइक करें, नहीं तो आप सब्सक्राइब करें. अगर ऐसी वीडियो में फिर से मिलेगा तो, कि तब तक के लिए धन्यवाद.